हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको भी सर्दी खांसी की समस्या रहती है या फिर मौसम चेंज होने की वजह से अगर आपको सर्दी खांसी हो गई है तो उसमें कौन से मेडिसिन का इस्तेमाल करें, ये मैं आज आपको बताने वाला हूं। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। अगर आपको सर्दी खांसी की समस्या है या फिर कफ की समस्या या फिर कफ एंड कोल्ड की समस्या या फिर सर्दी खांसी दोनों साथ साथ है तो कौन कौन से मेडिसिन का इस्तेमाल करना है ताकि आपको जो है बेहतरीन ढंग से जो है अब उसका इलाज जो है वो आपको मिल सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा एक कफ सिरप की, जो कि है मैकबेरी डीएस सिरप। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मैकबेरी डीएस सिरप जो है ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की कफ सिरप है। इसके अंदर के मॉलिक्यूल की भी मैं बात करूंगा, ये कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है इसके बारे में भी बात करूंगा, और इसकी एमआरपी क्या है इसके बारे में भी बात करूंगा, और इसका डोज क्या है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे अगर इसके ब्रांड की बात करें कि ये कौन सी कंपनी की बनाई हुई प्रोडक्ट है, तो ये मैक्लुएड्स की बनाई हुई प्रोडक्ट है। इसके प्राइस की बात करें तो 80 रुपीज़ इसकी प्राइस है, और ये 100 ml के पैक में आते हैं। यहाँ पे आपको ये प्लास्टिक की बोतल जो है वो आपको मिल जाती है। इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो यहाँ पे डेक्सामेथोसोन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफिनालमिन मेंटेट जो है वो यहाँ पे आपको दो तरह के मॉलिक्यूल दिए जा रहे हैं, जो कि कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत ही बढ़िया कफ सिरप है। अगर आपको कफ कोल्ड की समस्या रहती है तो वहाँ पे अगर आप इस सिरप का यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो ये सिरप जो है बहुत ही बेहतरीन ढंग से काम करती है। साथ में अगर आपको ज़्यादा खांसी की समस्या रहती है या फिर बार बार सर्दी खांसी एलर्जी जैसी समस्या रहती है तो वहाँ पे अगर आप इस सिरप के साथ साथ कोई भी एजिथ्रोमाइसिन का टैबलेट अगर आप इस्तेमाल करते हैं, अगर आप एडल्ट हैं तो आपको एजिथ्रोमाइसिन 500 mg का अगर इस्तेमाल करते हैं, प्रत्येक दिन आपको 1 टैबलेट इस्तेमाल करना है। खाना खाने से 1 घंटा पहले या फिर खाना खाने के 1 घंटा बाद अगर आप एजिथ्रोमाइसिन 500 का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक है। वो जो है बहुत ही बेस्ट ढंग से काम करेगी अगर आपको इस प्रकार के सर्दी खांसी की समस्या रहती है तो। आइए जानते हैं कि इसका डोज हमें कैसे लेना है। तो अगर आप एडल्ट हैं तो 10 ml इसको 3 टाइम ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और रात खाना खाने के बाद। और ध्यान रखें कि जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करें तो आप इसे लेने के बाद पानी इस्तेमाल आधे घंटे तक ना करें। आधे घंटे से 45 मिनट तक आपको पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप इस तरह से इन मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो कफ एंड कोल्ड की समस्या रहती है वो एकदम बिल्कुल से गायब हो जाती है। तो मुझे उम्मीद है कि अगर आपको इस तरह की समस्या होती होगी या फिर हुई होगी तो आप इस मेडिसिन का यूज करेंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जब भी आप इन मेडिसिन का यूज करें तो आप अपने डॉक्टर की भी सलाह जरूर लें। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।